अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपके साथ काफ़ी हेल्पफुल वीडियो शेयर करेंगे। अगर आपको सर्दी जुकाम हो, बुखार वगैरह हो या फिर थकान हो तो आप ये चाय बनाकर पी लीजिए, बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। और हम माफ़ी चाहेंगे, लंबे टाइम से आपके साथ वीडियो शेयर नहीं कर पा रहे थे, घर में थोड़ी प्रॉब्लम्स थी, लेकिन अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह सभी लोग अब ठीक हैं। तो आज हमने सोचा क्यों ना आपके साथ हम पहले चाय की रेसिपी शेयर करें। यहाँ पर हम सबसे पहले तुलसी की पत्ती ले लेते हैं। जी हाँ, तुलसी की पत्ती जो है काफ़ी फ़ायदेमंद है। कभी कभी क्या होता है कि दवाइयाँ भी असर नहीं करती हैं और हम दवाइयाँ खाकर बोर हो जाते हैं, तो क्यों ना हम घर के ही नुस्खे अपनाएं। चलिए हम चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ले लेते हैं कुछ खड़े मसाले। अगर आपके गले में दर्द है और खांसी ज़्यादा आ रही है तो आप लौंग और दालचीनी ज़रूर यूज करें। हाफ टी स्पून हम काली मिर्च ले लेते हैं। इन तमाम मसालों को हम इमाम दस्ते में कूट लेंगे। आप खलमे से दरदरा सा कूट लीजिए। और हमने गैस ऑन कर लिया है। हाफ लीटर के करीब हमने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। तो सबसे पहले पानी में हम तुलसी की पत्ती डालेंगे। पत्ती को हम थोड़ा हाथों से तोड़ लेते हैं। अगर छोटे बच्चों को खांसी आ रही है तो तुलसी की पत्ती का आप रस निकाल लीजिए और आप इसमें 2 से 3 ड्रॉप शहद मिक्स करके आप बच्चों को खिलाइए। छोटे टीस्पून से 1 टीस्पून हम इसमें चाय की पत्ती ऐड करेंगे और 2 तेजपत्ता ले लेंगे। हमने जो खड़े मसाले लिए थे उसे हम दरदरा सा कूटते हुए इसमें डालेंगे। मीठे के लिए 1 टीस्पून भर के हम चीनी ऐड करेंगे और 1/4 हाफ टीस्पून इसमें हम नमक ऐड कर लेते हैं। तकरीबन हम 10 से 15 मिनट लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से पकने देते हैं। 15 मिनट के बाद गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और यहाँ पर हम इसे सर्व करेंगे। और इस चाय के साथ नींबू की स्लाइसें आप ज़रूर रखें, क्योंकि कुछ लोग ज़्यादा नींबू डालना पसंद करते हैं, कुछ लोग कम, तो इसलिए हमने यहाँ पर स्लाइसें रख दी हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको काफ़ी आराम मिलेगा। फैमिली फ्रेंड्स में भी आप इसे शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।